नमस्कार दोस्तों, कैसे हो? आशा करता हूँ सभी लोग अच्छे होंगे। किशोर टेक सपोर्ट चैनल में आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, मेरा नाम किशोर ठाकुर कच्छ गुजरात से। फ्रेंड्स, आज का टॉपिक बहुत ही अच्छा है और काफ़ी नॉलेज मिलेगा आपको। जानते हैं उसके लिए भी और नहीं जानते हैं उसके लिए भी, तो ज़्यादा फायदे होने वाले। LG अल्ट्रा स्लिम CRT TV 21 इंच का हमारे पास रिपेयर होने आया है, जो कि नो साउंड नो ऑडियो प्रॉब्लम है। पिक्चर सभी सही आ रही है, कलर सही आ रहा है, सभी कुछ सही है, लेकिन आवाज़ नहीं आ रहा है, क्योंकि ऐसा फॉल्ट कभी कभी आता है। फ्रेंड्स, तो काफ़ी कुल वीडियो में हेल्प मिलने वाला है। वीडियो को अंत तक देखना। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करना। फ्रेंड्स, तो चलिए वीडियो को करते हैं शुरू। फ्रेंड्स, जैसे कि आप देख सकते हो, ये LG का एक अल्ट्रा स्लिम TV है। उसमें पिक्चर सही आ रही है, लेकिन हमारा आवाज़ नहीं आ रहा है। ये आवाज़ 47 पे पड़ा है, फिर भी हमारा कुछ स्पीकर में ऑडियो नहीं आ रहा है। आप देख सकते हो, फिर TV पूरा कंप्लीट हमारा चालू है। फ्रेंड्स, तो बेसिकली इसमें होता क्या है कि पहले हमारा इसमें बेसिक सप्लाई चेक करना रहता है। TV को हमने खोल के रखा हूँ ताकि टाइम की बचत हो और आपका MB ना बिगड़े। तो आप देखते हो, ये ऑडियो सेक्शन है और इसमें स्पीकर की जो वायर है वो कंप्लीट लगी हुई है, सॉकेट इसकी। फ्रेंड्स, वीडियो पूरा लाइव रहेगा, कोई एडिटिंग वीडियो हम नहीं बनाते हैं। तो TV को हम पहले बंद करते हैं और सर्किट को हम बाहर निकालेंगे। तो आप देख सकते हो कि ये पूरा सॉकेट कंप्लीट है, लेकिन हमारा पिक्चर भी ओके है, ऑडियो नहीं आ रहा है हमारा। तो अभी देखोगे इसमें पिक्चर कंप्लीट आएगा। ये देखो फ्रेंड्स, आवाज़ नहीं आ रहा है हमारा। हालांकि इसमें मैंने चेक किया, स्पीकर ओके है, IC भी ओके है, जो कि मैं अभी आपको लाइव दिखाऊंगा। फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स, पहले हम लोग कुछ बेसिक सप्लाई चेक करनी पे। हालांकि TV कंप्लीट चालू है, मतलब EST सप्लाई, वर्टिकल सप्लाई, ये हमको नापने की ज़रूरत नहीं है। फिर भी मैं आपको मैं दिखा दूंगा। ये 115 वोल्ट एक्यूरेट परफेक्ट आ रहा है और यहाँ पे लिखा है 10.5 वोल्ट, 10.5 वोल्ट, जो कि यहाँ से एक जंपर है और यहाँ से ये डायोड है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि 11 वोल्ट परफेक्ट आ रहा है। और नेक्स्ट सप्लाई हमारी ऑडियो की रहेगी। यहाँ पे ये लिखा है, यहाँ पे ऑडियो सेक्शन, ये सही है। तो ये ऑडियो की सप्लाई है। फ्रेंड्स, 15.9 वोल्ट, मतलब 16 वोल्ट एक्यूरेट परफेक्ट आ रहा है। ये हमारी ऑडियो सेक्शन को रन करने के लिए यूज हो रहा है। तो हम डायरेक्ट ऑडियो सेक्शन पे चेक करेंगे कि हमारी सप्लाई इसमें इनपुट हो रही है या नहीं हो रही है। तो आप देख सकते हो, मीटर की रीडिंग में परफेक्ट वोल्ट सप्लाई इनपुट हो रही है हमारी दोनों लेग पे, और एक सप्लाई हमारी यहाँ पे रहती है, जो कि दोनों सप्लाई सेम है, परफेक्ट है। बाकी तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि बेसिक सप्लाई कंप्लीट रहेगी तभी तो हमारी TV ऑपरेट होगी। ये 5 वोल्ट भी परफेक्ट है हमारा, आप देख सकते हो। और ये 3.3, ये भी एक्यूरेट परफेक्ट है हमारा, आप देख सकते हो फ्रेंड मीटर में। तो कैसे पता करें कि हमारा इसमें फॉल्ट कहाँ है? तो पहले तो हमको ये स्पीकर लगा हुआ है फ्रेंड्स, और ये TV भी चालू है, और ये वॉल्यूम में दिखाऊंगा आपको, 48 पे वॉल्यूम पड़ा है। तो शॉर्टकट में मैं अगर आपको दिखाऊंगा तो देखिए, ये IC है, ये देखो फ्रेंड्स, आप इसमें ऑडियो देख सकते हो कि ये ऑडियो आ रहा है। इसका मतलब हमारा ये है कि ये आउटपुट सेक्शन कंप्लीट है और ये IC भी हमारा पूरी तरह से कंप्लीट है। हालांकि यहाँ पे ऑडियो नहीं आता, तो यहाँ पे ये एक म्यूट का ट्रांजिस्टर है, इसको हम ओपन करके देख सकते हैं, लेकिन हमारा ऑडियो सही आ रहा है। इसका मतलब हमारा आउटपुट सेक्शन पूरा कंप्लीट है। तो बेसिकली होता क्या है इसमें ये देखो, ऑडियो इनपुट
एक और यहाँ से 2 नंबर, ये दोनों ऑडियो इनपुट की सप्लाई है। ये वाली ये मोनो है, स्टीरियो नहीं है, तो एक ही ऑडियो पे यहाँ पे जा रहा है, तो मतलब ऑडियो सही है। तो यहाँ से ये हमारा एक कैपेसिटर है, आप देख सकते हो, यहाँ भी ऑडियो कंप्लीट आ रहा है और यहाँ पे भी ऑडियो सही आ रहा है। यहाँ से एक रजिस्टर है, ये वाला रजिस्टर, जो कि यहाँ ऑडियो हमारा नहीं आ रहा है। इसका मतलब ये कि हमारा प्री एम्पलीफायर ये वाला सही है। ये वाला आउटपुट में आईसी का जो मेन प्रोसेसर आईसी का आउटपुट रहे उसका हमारा यहाँ पे दिक्कत है। तो ये रजिस्टर मुझे लगता है यहाँ पे एक बड़ा रजिस्टर लगता है, ये वाला बड़ा रजिस्टर। तो देखेंगे ये कौन सा रजिस्टर है। मैं टीवी को बंद कर दिया है। तो यहाँ पे देख सकते हो कि ये एक बड़ा रजिस्टर है, ये वाला रजिस्टर, ये 3.8K का रजिस्टर यहाँ पे मुझे लग रहा है। हाँ सही है, 3.8K का रजिस्टर है। तो हम लोग यहाँ पे एक रजिस्टर इंस्टॉल करेंगे। फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हो हमने 2.2K का हमने रजिस्टर यहाँ पे डाला है। यहाँ पे रजिस्टर है 3.8K, आप 2.28K भी लगा सकते हो, 3.3K भी लगा सकते हो और 1K भी लगा सकते हो, चलता है, कोई बात नहीं। हमने 2.2K यहाँ के रजिस्टर इनपुट की सप्लाई आईसी मेन आईसी से आउट और हमारी ऑडियो आईसी इनपुट के बीच में यहाँ पे एक रजिस्टर लगता है, वो हमको ख़राब मिला, तो हमने यहाँ पे 2.2K का रजिस्टर डाल दिया है। तो अभी हम टीवी चालू करेंगे कि हमारा ऑडियो में कुछ ऑडियो आया या नहीं आया। तो ये टीवी हमने चालू कर दिया। तो क्या आज मेरा फर्ज नहीं बनता कि उसके बुरे वक्त में मैं उसके साथ खड़ी रहूं? जैसे कि आप देख सकते हो कि ये पूरा कंप्लीट टीवी हमारा चालू हो गया। अभी वो रजिस्टर निकाल के भी मैं आपको दिखाऊंगा कि हमारा ऑडियो सेक्शन बंद हो जा रहा है यहाँ। अरे अरे कहाँ जा रही है? कल रात को ही तो गई थी मामा। ये जो रजिस्टर है, क्योंकि आपको तसल्ली हो जाए, जा रही है ना, जाने दो। ये देखो फ्रेंड्स, हमने इस रजिस्टर को यहाँ से निकल दिया तो हमारा ऑडियो बंद हो गया। अभी इसको मैं ये देखो, इसको टच कर दिया तो आवाज हमारा कंप्लीट आ गया। तो फ्रेंड्स इसी तरह का लाइव वीडियो नो एडिटिंग देखने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, ताकि आने वाली वीडियो आप तक पहुंचे, क्योंकि बेल को आप ऑल पे दबा के रखें। तो यही था वीडियो। थैंक यू सो मच वीडियो देखने के लिए, खूब धन्यवाद फ्रेंड।